अच्छा है इलाका, लेकिन थोड़ा गर्म हो गया गर्मी में, है ना। अगर मौसम शीतल होता ना, वो मस्त इलाका, मस्त होना था। वीडियो भी काफ़ी बना दिया हमने, आपको बीच बीच में शॉर्ट वीडियो मिलता रहेगा। फ़ोटो बहुत सारे क्लिक किए हमने, और बाकी ब्लॉग भी तो बना रखा है, ब्लॉग भी देखोगे आप लोग। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। चैनल को जल्दी से जल्दी मोनेटाइज करने में मदद कीजिए दोस्तों।